आरजी लग्जरी के फ़ेज़ 2 में टावर एल में दूसरी छत देर रात डाल दी गई है। जैसे कि आप देख रहे हैं, ये आरजी लग्जरी का फ़ेज़ 2 का टावर एल है, जिसकी कल छत डलनी शुरू हुई थी और ये देर रात डाल के समाप्त कर दी गई है। तो इस तरह से टावर एल का काम आगे बढ़ता हुआ आरजी लग्जरी में।